दोस्तों हमने इसमें बुश और सॉकेट चेंज कर दिया है। अब हम इसे चला कर देखते हैं, तो देखते हैं एक बार पावर लगा कर कि किस तरह से ये चल पाता है। तो मैं पावर में लगा लेता हूँ इसके वायर। दोस्तों हमने पावर लगाने के बाद ये चल चुका है, तो अभी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों इस तरह से बुश को चेंज किया जाता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा, और आप इस चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए, ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन ऐसी ही आपको विषय मिलती है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।